स्टार्ट करते हैं न्यूमेरिकल नंबर 1 से। हमें कैलकुलेट करनी है स्पीड ऑफ साउंड इन एयर। तो पहले डेटा बनाएंगे जो हमें गिवन है। सबसे पहले स्पीड ऑफ साउंड एट 50 डिग्री सेल्सियस, जिसे हम VT से रिप्रेजेंट करेंगे। V फॉर स्पीड ऑफ साउंड और T फॉर टेम्परेचर एट गिवन टेम्परेचर, और ये हमें फाइंड करना है। अगेन हम डेटा क्वेश्चन से जो हमने डेटा निकाला है, टेम्परेचर हमें गिवन है 50 डिग्री सेल्सियस। अब हम इसे केल्विन में चेंज करेंगे। केल्विन में चेंज करने के लिए हमें इसे प्लस 273 करना पड़ेगा, और जो 323 केल्विन ये कन्वर्ट हो गया। केल्विन में इसलिए कन्वर्ट किया क्योंकि ये हमारा SI यूनिट है, और SI यूनिट में कन्वर्ट करके न्यूमेरिकल को फर्दर सॉल्व करेंगे। स्पीड ऑफ साउंड एट 0 डिग्री सेल्सियस, इसे हम V0 से रिप्रेजेंट करेंगे, यानी VO से V0 से रिप्रेजेंट करेंगे, और ये हमें गिवन है 331 मीटर पर सेकेंड। अब हम फॉर्मूला लगाएंगे, और ये फॉर्मूला हमें इस न्यूमेरिकल के लिए लर्न करना पड़ेगा। VT इक्वल्स टू V0 अंडर रूट T अपॉन 273। अब अपनी वैल्यूज़ पुट कर देंगे, जो वैल्यूज़ हमें डेटा में गिवन है। सबसे पहले VT एज इट इज़ उतरेगा, क्योंकि यही हमें फाइंड करना है। V0 हमें गिवन है 331, और अंडर रूट टेम्परेचर में हमें गिवन है 323। हमने ये खुद इसको कन्वर्ट करके निकाला है 323। उसके बाद हम इसे डिवाइड कर देंगे 273 से, जो कि पहले से एज इट इज़ फॉर्मूले में लिखा हुआ है। पहले अब इन दोनों वैल्यूज़ को डिवाइड किया, अंडर रूट में ही मेरा आंसर आया। उसके बाद मैंने इसको इससे मल्टीप्लाई किया, तो मेरे पास आ गया 359.79, जो राउंड ऑफ करके एज इट इज़ बुक जैसा ही आंसर हमें मिल गया। और ये है हमारा आंसर न्यूमेरिकल नंबर 1 का। न्यूमेरिकल नंबर 2 करते हैं। हमें एक शख्स की ऑडिबल रेंज बताई हुई है, और दोनों फ्रीक्वेंसी की वेवलेंथ कितनी होगी वो हमें फाइंड करना है। स्पीड ऑफ साउंड हमें गिवन है 340 मीटर पर सेकेंड। डेटा बनाते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे लोएस्ट फ्रीक्वेंसी, जिसे हम F1 से रिप्रेजेंट करेंगे, जो कि हमें गिवन है 20 हर्ट्ज़। फ्रीक्वेंसी का यूनिट होता है हर्ट्ज़। और हमें हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी हम F2 से शो करेंगे, F2, जो कि गिवन है 20 किलो हर्ट्ज़। अब किलो हर्ट्ज़ को हम हर्ट्ज़ में चेंज करेंगे। किलो मीन्स 1000 होता है, तो हम K की जगह 3 0 भी लगा सकते हैं, तो ये कन्वर्ट हो गया हर्ट्ज़ में F2। हमें फाइंड करना है लैम्डा 1 और लैम्डा 2, दो वेवलेंथ फाइंड करनी है, लैम्डा 1 और लैम्डा 2, वेवलेंथ 1 एंड वेवलेंथ 2 फॉर F1 और F2। अब हम स्पीड ऑफ साउंड हमें गिवन है, स्पीड ऑफ साउंड हमें गिवन है 340 मीटर पर सेकेंड। फॉर्मूला हमें पता है V इक्वल्स टू F लैम्डा होता है, पर हमें फाइंड करनी है वेवलेंथ। तो हम वेवलेंथ 1 और वेवलेंथ 2, ये वेवलेंथ 1 के लिए और ये वेवलेंथ 2 के लिए। तो सबसे पहले हम इसको फॉर्मूले को रीअरेंज कर देंगे। लैम्डा को हमें अकेला करना पड़ेगा, क्योंकि हमें यही फाइंड करना है। तो F को डिवाइड में ले जाएंगे, दोनों साइड पे हम सेम चीज़ करेंगे। अब हम वैल्यूज़ पुट कर देंगे। V हमें पता है 340 है, और F1 यहाँ F1 के लिए या F2 के लिए, तो F1 हमें गिवन है 20 हर्ट्ज़, और F2 हमारे पास है 20 किलो हर्ट्ज़। तो यहाँ 20 से डिवाइड करेंगे, और यहाँ पर हम 340 को डिवाइड करेंगे 2 0 0 0 एंड 0। ये है लैम्डा 2 और ये है लैम्डा 1। और दोनों वैल्यूज़ को जब हम डिवाइड करेंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा 17। लैम्डा 1 हमारे पास आ जाएगा 17 मीटर, वेवलेंथ का यूनिट होता है मीटर। और लैम्डा 2 इसको इससे डिवाइड करेंगे, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 0.017 मीटर। न्यूमेरिकल नंबर 3 में हमें पूछा हुआ है कि ये सी लेवल है और इसके ऊपर शिप है, और डेप्थ में सबमरीन है, और यहाँ से जो साउंड आ रहा है सबमरीन तक, एंड रिटर्न सबमरीन से साउंड जो वापस जा रहा है शिप तक, इस पे जो टाइम लगा, यहाँ से यहाँ तक आने जाने में जो टाइम लगा, वो टाइम था 40 मिली सेकेंड। और जो डिस्टेंस है वो डेप्थ तक हमें फाइंड करनी है, डेप्थ सबमरीन तक। यहाँ से यहाँ तक जो डेप्थ है, हमें डीपनेस यानी डेप्थ फाइंड करना है। डेटा बनाते हैं। सबसे पहले
टाइम को कन्वर्ट करेंगे हम। टाइम हमें गिवन है 40 मिली सेकेंड में, तो मिली सेकेंड से सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए हम कर देंगे डिवाइडेड बाय 1000, तो हमारे पास वैल्यू हो जाएगी 0.04 सेकेंड। स्पीड ऑफ साउंड हमें गिवन है, स्पीड ऑफ साउंड इक्वल्स टू v, जो कि हमें गिवन है 1480 मीटर पर सेकेंड। और डेप्थ ऑफ सबमरीन, डेप्थ ऑफ यानी सबमरीन डीपनेस हमें फाइंड करना है, जिसे हम d से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सॉल्यूशन करते हैं हम, यहाँ पर फॉर्मूला लगाएंगे s इक्वल्स टू v मल्टीप्लाई t, डिस्टेंस मल्टीप्लाई बाय वेलोसिटी एंड टाइम। पहले हम डिस्टेंस फाइंड करेंगे। वेलोसिटी हमें गिवन है 1480, जिसे हम मल्टीप्लाई कर देंगे टाइम से, जो हमने अभी फाइंड किया था 0.04 सेकेंड। इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करने के बाद 59.2 मीटर ये डिस्टेंस आ गया, जो कि अभी तक हमारा आंसर नहीं है। हमें फाइंड करना था डेप्थ यानी डीपनेस ऑफ सबमरीन, हमें सबमरीन की डेप्थ फाइंड करनी थी। तो हम जो ये गिवन डिस्टेंस है इसको डिवाइड कर देंगे 2 से, तो हमारे पास डीपनेस आ जाएगी सबमरीन की। 59.2 को डिवाइड किया हमने 2 से, हमारे पास आंसर आया 29.6 मीटर, जिसे हम राउंड ऑफ करके 30 भी लिख सकते हैं, 30 मीटर। ये हमारा आंसर है। न्यूमेरिकल नंबर 4 जो कि लास्ट न्यूमेरिकल है और पार्ट्स में डिवाइडेड है, ये सवाल करते हैं कैलकुलेट करना है साउंड के आने जाने का डिस्टेंस और दोनों के बिटवीन का डिस्टेंस। तो सबसे पहले जो ये बेड से जो साउंड वेव्स निकल रही हैं, यहाँ से प्री तक गई और प्री से रिटर्न वापस आने और जाने का डिस्टेंस फाइंड करना है, और अगेन इन दोनों के बिटवीन का डिस्टेंस भी फाइंड करना है। तो स्टार्ट करते हैं, और ये पार्ट्स में डिवाइडेड है। स्पीड ऑफ साउंड इन एयर जो कि है 340 मीटर पर सेकेंड, और वेवलेंथ हमें गिवन है लैम्डा इक्वल्स टू 0.080 मीटर। टाइम हमें गिवन है 0.10 सेकेंड, और हमें 3 चीज़ें फाइंड करनी है, 1 2 3। सबसे पहले हमें फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है पार्ट 1 में, जिसे हम f भी बोल सकते हैं। डिस्टेंस ट्रेवल बाय पल्स, इसे s से भी, डिस्टेंस को s से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एंड अगेन लास्ट डिस्टेंस बिटवीन बैट एंड प्री, जिसे हम d से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं, सॉल्व करते हैं पार्ट 1 से। पार्ट 1 से हमें सबसे पहले पता है v इक्वल्स टू f लैम्डा फार्मूला होता है, लेकिन हमें क्या फाइंड करना है, फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है। फार्मूले को अरेंज करेंगे और वैल्यूज़ को पुट करेंगे, तो वेलोसिटी हमें गिवन है 340 एंड लैम्डा हमें गिवन है 0.0080 मीटर। इसको इससे डिवाइड करने के बाद हमारे पास वैल्यू आ जाएगी फ्रीक्वेंसी की 42500 हर्ट्ज़, और इसे किलो हर्ट्ज़ में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, पॉइंट को शिफ्ट करके 442.5 किलो हर्ट्ज़ में। अब हम पार्ट 2 सॉल्व करते हैं। पार्ट 2 सॉल्व करने के लिए हमें क्या गिवन है, डिस्टेंस ट्रेवल बाय पल्स हमें फाइंड करना है। तो हम डिस्टेंस का फॉर्मूला लगाएंगे, s इक्वल्स टू v मल्टीप्लाई t। v हमें गिवन है 340 मीटर पर सेकेंड, और टाइम हमें गिवन है 0.10 सेकेंड। इनको मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास जो है डिस्टेंस आ गया 34 मीटर, और यह है पल्स का डिस्टेंस। पार्ट 3 करते हैं। पार्ट 3 हमें फाइंड करना है डिस्टेंस बिटवीन बैट एंड प्री, यानी टोटल डिस्टेंस को डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास ये डिस्टेंस आ जाएगा। तो d इक्वल्स टू s डिवाइडेड बाई 2, जो ये डिस्टेंस है इसको डिवाइड कर देंगे 2 से, तो हमारे पास डिस्टेंस आ जाएगा बिटवीन बैट और प्री के बीच में। तो जो वैल्यू है 34, इसको डिवाइड कर देंगे 2 से, तो हमारे पास आ जाएगा डिस्टेंस 17 मीटर।